मित्रों, जय माँ जय माता दी। मैं गोविंद बिष्ट, पहाड़ों की रौनक, शहरों की चमक से आशा करता हूँ आप सभी खुश होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। यही दुआ भी करता हूँ कि सभी स्वस्थ रहे, सभी मस्त रहे। जब हम लोग स्वस्थ मस्त रहेंगे तभी हमारी ज़िंदगी गाड़ी चलेगी। कल छठ पूजा थी और पटाखे अभी तक फूट रहे हैं। बहुत पॉल्यूशन, देखो यहाँ कितना लग रहा है, चारों तरफ पॉल्यूशन हो रहा है। सब देखो, सब कोहरा कोहरा भी लगने लगा है। कोहरा जैसे छा गया है, पॉल्यूशन पॉल्यूशन हो रहा है। पटाखे अभी तक फूट रहे हैं, ये आवाज़ आ रही है पट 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 करके। शहरों में यही है कि ये पॉल्यूशन की वजह से धुंध टाइप का हो जाता है। और यहाँ हमारे पहाड़ों में थोड़ा सा है कि नहीं दिखाई देता अगले दिन। यहाँ तो देखो काफ़ी देर तक दिखाई देता है। इस तरफ तो साफ दिखाई दे रहा है, धुंध नहीं दिखाई दे रही है। और दिख रहा है चारों तरफ आसमान की तरफ। और इस आगे की तरफ देखो काफ़ी धुंध दिखाई दे रही है, कोहरा जैसा, धुंध जैसा दिखाई दे रहा है। कुछ पॉल्यूशन है, कुछ कोहरा है। ये पटाखों की आवाज़ सुनो, ये देखो छाई है, धुंध धुंध कोहरा हो रहा है। ये है, यहाँ पटाखे भी फूट रहे हैं। और मुझे दिखा यहाँ पर एक चीकू का पेड़, देहरादून में पहली बार देखा मुझे यहाँ चीकू का पेड़। महाराष्ट्र में तो देखे, गुजरात में देखे, पर यहाँ देखा मैंने। आज हल्दी की तैयारी। कल मेहंदी, आज हल्दी और शाम को बारात। ये पूजा पाजा की तैयारी हो रही है। हल्दी है आज, हल्दी और पूजा की तैयारी। इन्होंने पहले पूजे संज्ञा करनी पड़ेगी यार को अच्छा मूर्ति नहीं है बोला मूर्ति भी होने हां तो लड़के से पुरानी थी ना ये अरे वो करेंगे। चलो कोई नहीं, इसमें मिला देंगे ना, फिर इसमें डाल दो तो वही साथ हम इस बार चलो बाहर होटल सामान से बुझे चलो अंजू ठीक है। कौन से उस साथ है, गर्म पानी उस तरफ वाले से तुमने नहीं खड़ा है दूध दही से शक्कर है। ये है दही है ये मैं दही हां दूध चाहूं ना ना बचपन का बोल रहे ना। दूध एक गिलास देंगे तो वो बाद जरा तार पर घंटे में रात खड़े हो। हां कितना नाश्ता करेंगे यार, गाड़ी गाड़ी के पीछे पकड़ के आगे नाश्ता करने। ये क्या करेगा, क्या नाश्ता का, ये क्या नाश्ता, गरम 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 है, गरम। अब होने ठंडा होने। ये नाश्ता करेगा, देखो ये नाश्ता खा रहे हैं सुबह सुबह। नाश्ता बनाओ, सड़ा मुझे नाश्ता। खाओ खाओ खाओ, ले पकड़ पकड़ पकड़। ये तो हल्दी तो बोला हमने, ये हल्दी डाल दिया वो जरा संगीत करो ना। अच्छा ये कच्चे, अरे पूरा डोला उलट गया, डोला से पूरा पूरा डोला उलट दो। पहले वो देना तुमने इस तरह करना यार। हां इसमें दिक्कत है ना। अरे हल्दी बस तब मैं एक में मत दे ये दे काट चम क्या देता है अभी देख लो तो सुनो अपने मारे देखो वाला लिफाफा दे। हां ओए ये अब छुट्टी ये कौन आएगी, ये वो आके का देखे छुट्टी पांच होना चम्मच की बुला लेते हैं यार। क्यों का खाया हुआ थोड़ा पीछे पता जब तीन है छोटी है, चार चलिए चार होगी ये कोई बात नहीं तब ये को छुट्टी आने तो वही हो जाता ये बात है। हां वो मत जाओ तुम टीका लगा ना लगा बंद वो दे दो लक्षण वो दे दो सब आपने जाना तो दिया वही वैसे तो पानी आएगा इनको संज्ञा हल्दी कूट रही है बुआ के लिए, हल्दी की। चलो चलो मुझे नोट अभी लगाइए इसको कूटा कूटा करेंगे। कन्याओं को बांधे और हल्दी कूट रही है। किसका है वो छुट्टी वो देख यहां पे हल्दी। हां मेरा बच्चा कब तो उठा रहा हाथ पर बारी बारी भाई आ लो सब जाओ मुझे क्या हाथ लगाई नहीं, मुझे फोटो कैसे आई है सामने से लोग सभी लोग जानते हैं। हल्दी हल्दी छोटी है ना, कोई बात नहीं, जब संगीत का वो खड़े नहीं आ रही, बैठो वो नाल के तरफ करियो बाकी फोटो कैसे आई आप इस साइड जाओ ना। क्या हो रहा है बात में जो सब है मेरे हाथ में दे दो। ओम गणपति गोरे आए नमः मेरे हाथ में दे दो। दाने हाथ में रखे मेरे हाथ में। ओम गणपति गोरे आए नमः आवायामि स्थापयामि पूजा में जाओ हरि ओम ओम। बताने को ये साड़ी अच्छी लगी साड़ी।
ओम हरिओम ओम पाचादीनि समर्पयामि हातोर पाचादीनि समर्पयामि हातोर कम जातो सर्वांगे शामं समर्पयामि धन्यवाद ये उठाओ अब चलो ले जाएंगे छत पे। ये उठाओ छत पे लेके हो जाएगा। हम सो रहे 12:30 छत में आ जाओ बाबा हां ये वो बिल्कुल हो रहा है
लंच दाल चावल पता नहीं क्या क्या चटनी पकौड़े लंच। अरे ये तो लड़ रहे हैं, खाना थोड़ी खा रहे हैं, खाना खाओ। ये देखो ये अभी नाक से भी खा रही थी ये। ये तो खा रही, दो हाथ से खा रही थी ये, दो हाथ से। तो लड़ के खा रहे। ये देखो साथ में लड़के पचा रहे फिर खा रहे, लड़के पचा रहे फिर खा रहे। वाह वाह। आ गया कॉल। 9:13 हो गए, बारात आने वाली है थोड़ी देर में। यहाँ सब लोग पहुँच गए स्वागत करने के लिए। ये भी आ गए, देखो ये कौन है? स्माइल देख रहे हो? स्माइल देखो, हंस रहा। उसको पता चला कि मेरी वीडियो बना रहे हो। क्या चला, फोटो सेशन भी चलाएगा। खाना भी यहाँ बेली ग्रो बनाई है। रात को जो घेरे ग्रो होंगे यहाँ होंगे। यहाँ तो खाना आना रेडी है, खाना चला है। ये खाना चला हुआ है यहाँ। डोसा वहाँ लाइन लगी, यहाँ लाइन लगी। आइसक्रीम, बच्चे टूट पड़े आइसक्रीम में। ये खाना खाना है बच्चे। कॉफी, एक कॉफी पिला दे दोस्तों। यहाँ भारत का स्वागत चल रही है और यहाँ जो घर का बैंड है उसमें नाचने में लगे हैं। बारात आ गई है आगे, बारात आ रही हो आगे, लाइट दिखाई दे रही है। हाँ पहुँची है बारात अभी। क्या 10:30 हो गए, टाइम 10:30 हो गया है। बारात आ रही है आगे। ये पहुँची है बारात यहाँ पहाड़ी गाने के साथ।
आपके लिए माला है। बस तो ये वाली है, बारात पहुंच गई है।